हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल आलोक टॉक। दोस्तों, आज हम पटना कार्यपालक सहायक का टाइपिंग टेस्ट का डेट आगे बढ़ गया, उसके बारे में हम जानेंगे। हम पटना का वेबसाइट ऑफिशियल खोले हुए हैं। आप यहां पे देख सकते हैं, रिकॉर्डिंग पोस्टपोन्ड ऑफ एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट ड्यू टू अनएवेलेबल टेक्निकल रीजंस ऑन टाइपिंग टेस्ट फॉर एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट शेड्यूल फ्रॉम 28 जनवरी 2019 से 1 फरवरी 2019 हियर बाई स्टैंड पोस्टपोन्डेड द रिसीव्ड डेट ऑफ द एबव टेस्ट शैल बी ई कम्युनिकेटेड टू यू लेटर। यानी कि आपको डेट जो है वॉइस में बता दिया जाएगा कब होगा, पर अभी जो है टेक्निकल रीजन के कारण अभी टाइपिंग टेस्ट का डेट आगे बढ़ा दिया गया है। लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप वहाँ से देख लीजिएगा। इसका हमने PDF डाउनलोड करके रखा हुआ है, आप वहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पे पटना जिला अंतर्गत कार्यपालक सहायकों के पैनल हेतु दिनांक 28 जनवरी से 1 फरवरी तक आयोजित होने वाली हिंदी और अंग्रेजी टंकन जांच परीक्षा अपरिहार्य तकनीकी कारणों से स्थगित की जाती है। परीक्षा की नई तिथि संबंधी जानकारी से सभी अभ्यर्थियों को पुनः अवगत कराया जाएगा निर्देशानुसार। तो कहने का मतलब है, वीडियो में इतना ही अच्छा है। बाकी जो नेक्स्ट डेट आएगा आपको सूचना दे दिया जाएगा। बाकी जानकारी के लिए हमारे बने रहे चैनल पे और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।